बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। माय नेम इज संकल्प श्रीवास्तव एंड आई एम अगेन द फर्स्ट ईयर स्टूडेंट ऑफ मास्टर्स प्रोग्राम एट लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी। और यहाँ पे मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ अपने एडुटेक प्लेटफॉर्म के ब्रांड नेम स्कॉलर एज के साथ, वेयर नॉलेज मीट्स कॉम्पिटिटिव एज। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था एक बेसिक फाउंडेशन वेर आई हैव एक्सप्लेन्ड अबाउट द फाउंडेशनल पर्सपेक्टिव of Scholar Edge mechanism and how it is serving the teaching learning platform as a dynamic environment for both teachers and students. इस वीडियो में हम ये समझेंगे आगे की जर्नी कि कैसे स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलर एज प्लेटफॉर्म एक ऐसा एडुटेक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे स्टूडेंट्स और टीचर्स टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट को एक फन और एक एक्सपीरियंशियल लर्निंग की तरह देख सकते हैं। आज के टाइम पे एक रियलिटी है, कंपटीशन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि सिर्फ पढ़ना इनफ नहीं है। हर स्टूडेंट पढ़ रहा है, हर स्टूडेंट मेहनत कर रहा है, फिर भी सब सक्सेसफुल क्यों नहीं होते? क्योंकि सक्सेस सिर्फ मेहनत नहीं मांगती, या मैं यूँ कह सकता हूँ कि सक्सेस सिर्फ मेहनत से नहीं मिलती, सक्सेस मिलती है सभी कॉम्बिनेशन से, सही कॉम्बिनेशन से, जो कि नॉलेज और कम्पिटिटिव एज का है, जहाँ पे रियल सक्सेस आपको मिल सकती है। अगर हम इस इमेज को ध्यान से देखें, ये एक टग ऑफ वॉर का सीन है। एक साइड पे नॉलेज, दूसरी साइड पे कंपटीशन, और बीच में क्या है? बीच में सक्सेस है। कि क्या रिप्रेजेंट करता है? लाइफ एक कांस्टेंट पुल है जहां नॉलेज और कंपटीशन दोनों इंपॉर्टेंट हैं। सिर्फ नॉलेज से जीत नहीं होती और सिर्फ कंपटीशन से सस्टेनेंस नहीं होता। बैलेंस ही गेम जिताता है। अब पहले बात करते हैं नॉलेज साइड की। ये साइड रिप्रेजेंट करती है कॉन्सेप्ट्स, अंडरस्टैंडिंग और क्लैरिटी को। अगर नॉलेज स्ट्रांग है तो हमें पता होता है क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। नॉलेज तुम्हें पावर देता है, नॉलेज तुम्हें कॉन्फिडेंस देता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? अगर सिर्फ नॉलेज है और कंपटीशन अवेयरनेस नहीं है तो तुम रेस में पीछे रह जाओगे। नॉलेज बिना डायरेक्शन के इनकम्प्लीट है। और अब दूसरी साइड कंपटीशन की है। ये रिप्रेजेंट करते हैं स्पीड, स्ट्रैटेजी, प्रेशर हैंडलिंग, परफॉर्मेंस। कंपटीशन तुम्हें पुश करता है, तुम्हें बेटर बनाता है। कंपटीशन तुम्हें जगाता है, कंपटीशन तुम्हें ग्रो करने पे मजबूर करता है। लेकिन अगर सिर्फ कंपटीशन पे फोकस करोगे और नॉलेज वीक है तो तुम बर्न आउट हो जाओगे। कंपटीशन बिना नॉलेज के सिर्फ एक प्रेशर है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, बीच में जो ट्रॉफी है जिसको हम सक्सेस कहते हैं, ये तब मिलती है जब नॉलेज और कंपटीशन का परफेक्ट कॉम्बिनेशन हो, जिसको हम परफेक्टली बैलेंस कहते हैं। ये टग ऑफ वॉर जीतने का मतलब है तुम्हें कॉन्सेप्ट भी आता है, तुम्हें स्ट्रैटेजी भी आती है, तुम प्रेशर में परफॉर्म भी कर सकते हो। सक्सेस उनका होता है जो सिर्फ पढ़ते नहीं, जो गेम समझते हैं। स्कॉलर एज एग्जैक्टली यही करता है। नॉलेज बिल्ड करता है, कॉम्पिटिटिव माइंडसेट डेवलप करता है, स्ट्रैटेजी सिखाता है। यहाँ सिर्फ पढ़ाई नहीं होती, यहाँ जीतने की ट्रेनिंग होती। तो अगर तुम सिर्फ पढ़ रहे हो, अब वक्त है अपग्रेड होने का। तुम्हें चाहिए स्मार्ट लर्निंग, राइट स्ट्रैटेजी, कॉम्पिटिटिव माइंडसेट। गेम टफ है पर तुम उसे टफर बना सकते हो। गेम टफ है पर तुम उससे टफर बन सकते हो। जीतना है तो स्मार्ट बनना पड़ेगा। स्कॉलर एज का मिशन सिंपल है, स्टूडेंट्स को सिर्फ नॉलेजेबल नहीं, कॉम्पिटिटिव विनर्स बना। वेलकम टू स्कॉलर एज, जहाँ नॉलेज मिलता तो है और तुम्हें मिलता है तुम्हारा कॉम्पिटिटिव एज। कभी सोचा है सक्सेस एक डेस्टिनेशन है, ये एक जर्नी है? ज्यादा लोग सिर्फ रिजल्ट देखते हैं, रैंक, सिलेक्शन, ट्रॉफी। लेकिन सच क्या है? हर सक्सेस के पीछे एक लॉन्ग प्लान जर्नी होती। सक्सेस मिलती नहीं, बिल्ड की जाती है। और इसी जर्नी को सिंप्लीफाई करता है स्कॉलर एज। अब इस इमेज को अगर ध्यान से देखें, एक ब्यूटीफुल वैली है,
माउंटेन्स, रिवर्स, सनराइज और एक ग्लोइंग रोड है जो सीधा हॉराइजन तक जा रहा है। ये क्या रिप्रेजेंट करती है? लर्निंग जर्नी। स्टार्ट यहाँ से हो, एंड वहाँ होता है जहाँ तुम्हारी सक्सेस है। स्टूडेंट्स एक टेबल पे बैठे हैं लैपटॉप्स बुक्स के साथ। वो सिर्फ पढ़ नहीं रहे, वो प्लान कर रहे हैं। सफर लंबा है पर डायरेक्शन क्लियर हो तो जर्नी इजी हो जाती है। कॉलेज का भी कोर आइडिया कुछ ऐसा ही है। रैंडम पढ़ाई नहीं, गाइडेड जर्नी होनी चाहिए। अब लेफ्ट साइड पे फोकस करें। एक बोर्ड लिखा है, लर्न प्रैक्टिस अचीव। ये 3 स्टेप्स ही सक्सेस का रियल फॉर्मूला है। स्टेप 1, लर्न, कॉन्सेप्ट समझो, बेसिक स्ट्रॉन्ग करो। स्टेप 2, प्रैक्टिस, अप्लाई करो, मिस्टेक्स आइडेंटिफाई करो। स्टेप 3, अचीव, परफॉर्मेंस इंप्रूव करो, रिजल्ट्स क्रैक। सिर्फ पढ़ने से कुछ नहीं होता, अप्लाई करना पड़ता है। कंसिस्टेंसी प्लस प्रैक्टिस इक्वल्स टू मास्टरी। स्कॉलर एग्जैक्टली यही स्ट्रक्चर फॉलो करता है। स्ट्रक्चर्ड लर्निंग, स्मार्ट प्रैक्टिस, रिजल्ट फोकस प्रिपरेशन। यहाँ पढ़ाई सिस्टम से होती है, लक से नहीं। अगर हम अब सेंटर पे फोकस करें, स्टूडेंट्स लैपटॉप यूज कर रहे हैं, डेटा देख रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं। ये शो करता है स्मार्ट लर्निंग इकोसिस्टम। आज के टाइम पे सिर्फ बुक्स इनफ नहीं, सिर्फ कोचिंग इनफ नहीं। हमें चाहिए डेटा ड्रिवन लर्निंग, परफॉर्मेंस ट्रैकिंग, स्मार्ट रिविजन। आज का टॉपर सिर्फ पढ़ता नहीं, अपनी प्रोग्रेस साथ ही साथ ट्रैक करता है। स्कॉलर एज प्रोवाइड्स एनालिटिक्स, स्ट्रैटेजी प्लानिंग, पर्सनलाइज्ड इंसाइट्स। जो मेजर होता है वही इम्प्रूव होता है। अगर अब हम राइट साइड पे देखें, एक ब्यूटीफुल ग्लोइंग ट्री है। उसमें लाइट्स, बुक्स, नॉलेज आइकन्स हैं। ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं? ग्रोथ, नॉलेज एक्सपेंशन, लाइफ लॉन्ग लर्निंग। नीचे एक ट्रॉफी भी रखी है, मतलब क्लियर है, ग्रोथ लीड्स टू सक्सेस। नॉलेज ग्रो होता है और तुम उसके साथ ग्रो करते हो। लर्निंग एक फेज नहीं, एक लाइफ टाइम प्रोसेस है। स्कॉलर एज का विजन, शॉर्ट टर्म सक्सेस, लॉन्ग टर्म ग्रोथ, लाइफ लॉन्ग लर्निंग माइंडसेट। ये सिर्फ एग्जाम क्लियर करने का प्लेटफॉर्म नहीं, ये लाइफ बिल्ड करने का सिस्टम है। अगर हम बॉटम सेक्शन पे फोकस करें, यहाँ 5 पिलर्स स्कॉलर्स का फाउंडेशन है। स्मार्ट लर्निंग मतलब कॉन्सेप्ट सिंपल प्लस क्लियर। एग्जाम प्रिपरेशन टारगेटेड प्लस फोकस्ड स्टडी। स्ट्रेटेजिक थिंकिंग प्लानिंग प्लस डिसीजन मेकिंग। टेक ड्रिवन एजुकेशन डेटा प्लस एनालिटिक्स प्लस टूल्स। सक्सेस माइंडसेट इक्वल्स टू कॉन्फिडेंस प्लस डिसिप्लिन प्लस कंसिस्टेंसी। ये 5 पिलर्स ही तुम्हें एवरेज से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनाते हैं। अगर ये 5 चीजें स्ट्रांग हो गई, सक्सेस ऑटोमेटिक हो जाती है। अगर तुम रेडी हो अपनी जर्नी को सीरियसली लेने के लिए, स्मार्ट लर्निंग अडॉप्ट करने के लिए और अपनी लाइफ को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए, सफर तुम्हारा है, डायरेक्शन हम देंगे, मेहनत तुम करोगे, रिजल्ट तुम्हें मिलेगा। वेलकम टू स्कॉलर एज, जहाँ तुम्हारी जर्नी स्टार्ट होती है और एक्सेलेंस तुम्हारी डेस्टिनेशन बन जाती है। कभी ऐसा मोमेंट आया है जब तुम अकेले बैठे हो और सोच रहे हो मैं लाइफ में क्या कर रहा हूँ? सबके पास बुक्स होती हैं, सबके पास रिसोर्सेज होते हैं, लेकिन क्लैरिटी, विजन और डायरेक्शन वो सबके पास नहीं होती। पढ़ना इजी है, पर सही डायरेक्शन में पढ़ना ही रियल गेम है। और इसी डायरेक्शन को डिफाइन करता है स्कॉलर एज। अब इस इमेज को अगर ध्यान से देखें, एक स्टूडेंट है, अकेला बैठा है, हाथ में बुक है, पास में लैपटॉप है। लेकिन ये नॉर्मल सीन नहीं, उसके सामने एक पूरा वर्ल्ड ओपन हो रहा है। माउंटेन्स, रिवर्स, सिटी, लाइट हाउस, सनराइज। ये रिप्रेजेंट करते हैं पॉसिबिलिटीज, अपॉर्चुनिटीज, फ्यूचर। जब तुम सीखते हो तुम्हारी दुनिया एक्सपैंड होती है। स्कॉलर्स का विजन भी यही है, तुम्हें सिर्फ पढ़ाना नहीं, तुम्हारी दुनिया बढ़ाना है। अब एक और पावरफुल एलिमेंट देखें, ये ग्लोइंग पाथ जो वैली से होके फ्यूचर तक जा रही है। ये क्या है? लर्निंग जर्नी। और इस पाथ पे कुछ स्टूडेंट्स चल रहे हैं, मतलब क्लियर है। हर कोई जर्नी पे है, पर स्पीड और डायरेक्शन सबकी अलग है। जर्नी सबकी होती है, पर विनर्स अपनी जर्नी डिजाइन करते हैं। रैंडम चलोगे तो खो जाओगे, प्लान चलोगे तो पहुंच जाओगे। स्कॉलर एज क्या करता है? तुम्हारी जर्नी प्लान करता है, तुम्हें रोड मैप देता है, तुम्हें स्टेप बाय स्टेप गाइड करता है। यहाँ तुम भटकते नहीं, तुम प्रोग्रेस करते हो।
अब अराउंड जो आइकन्स देख रहे हैं उन पे फोकस करते हैं। ये सब क्या रिप्रेजेंट करते हैं? ये सब सक्सेस के एसेंशियल एलिमेंट्स हैं। क्रिटिकल थिंकिंग, गोल्स, ग्रोथ, आइडियाज, सक्सेस और लर्निंग। मतलब बहुत ही सिंपल है कि सक्सेस एक सिंगल चीज नहीं है, ये मल्टीपल स्किल्स का कॉम्बिनेशन है। सिर्फ पढ़ाई से नहीं, सोच से सक्सेस मिलती है। कॉलेज का भी अप्रोच कुछ ऐसा ही है। नॉलेज, थिंकिंग एबिलिटी, स्ट्रैटेजी, एग्जीक्यूशन। यहाँ स्टूडेंट्स रटते नहीं, समझते हैं, सोचते हैं और जीतते हैं। अब लेफ्ट और राइट साइड का डीप मीनिंग समझते हैं। जहाँ पे लेफ्ट साइड पे एक सिटी है, ये रिप्रेजेंट करती है करियर, अपॉर्चुनिटीज और प्रोफेशनल लाइफ को। और राइट साइड पे एक लाइट हाउस है जो रिप्रेजेंट करता है गाइडेंस, डायरेक्शन और डेस्टिनेशन। इंपॉर्टेंट है पर रास्ता दिखाने वाला उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। therefore scholarage is equals to तुम्हारा लाइट हाउस इन योर जर्नी। इमोशनल लाइन जहाँ पे मैं बोलना चाहूंगा, जब तुम कंफ्यूज होते हो तब डायरेक्शन ही तुम्हें बचाता है। अब वापस अगर स्टूडेंट पे फोकस करना चाहे, वो अकेला बैठा है, क्वाइटली पढ़ रहा है, ये क्या शो करता है? ये सेल्फ डिसिप्लिन, फोकस और कंसिस्टेंसी को शो करता है। लेकिन सच क्या है? कोचिंग हेल्प कर सकती है, टूल सपोर्ट कर सकते हैं, बट फाइनल एफर्ट तुम्हें खुद लगाना पड़ेगा। कोई भी तुम्हारी जगह पढ़ नहीं सकता। सक्सेस का रियल कंपटीशन तुम खुद से होता है। कॉलेज का रोल तुम्हें पुश करना, तुम्हें गाइड करना, तुम्हें एम्पावर करना है। हम रास्ता दिखा सकते हैं, चलना तुम्हें खुद पड़ेगा। तो अगर रेडी तुम हो, तो अपनी लाइफ को सीरियसली लेने के लिए, अपने सपनों को रियलिटी बनाने के लिए और एक स्ट्रॉन्ग डायरेक्शन के साथ आगे बढ़ने के लिए, स्कॉलर एज तुम्हारा स्वागत करता है। सपने सब देखते हैं पर उन्हें सच सिर्फ वही करते हैं जो एक्शन लेते हैं। दैट मीन्स क्लैरिटी प्लस एक्शन इज इक्वल्स टू सक्सेस। देयरफॉर वेलकम टू स्कॉलर एज, जहां तुम सिर्फ पढ़ते नहीं, तुम अपनी लाइफ का विजन क्रिएट करते हो। एक सिंपल सा सवाल, आज के टाइम पे सबसे पावरफुल चीज क्या है? मनी, डिग्री, हार्डवर्क? बिल्कुल नहीं। सबसे पावरफुल चीज है स्मार्ट माइंड। आज का विनर वो नहीं जो ज्यादा पढ़ता है, विनर वो है जो स्मार्ट सोचता है। और इसी स्मार्ट थिंकिंग को बिल्ड करता है स्कॉलर एज। अब इस इमेज को अगर ध्यान से देखें, सेंटर में एक ग्लोइंग ब्रेन है, दो कलर्स ब्लू और ऑरेंज। ये क्या रिप्रेजेंट करता है? लेफ्ट साइड में लॉजिक, एनालिसिस और डेटा चल रहा है, राइट साइड में क्रिएटिविटी, आइडियाज और इमेजिनेशन। मतलब बहुत ही सिंपल है कि सक्सेस इज इक्वल्स टू लॉजिक प्लस क्रिएटिविटी का कॉम्बिनेशन। सिर्फ दिमाग होना इनफ नहीं है, उसे यूज करने का सही तरीके से इज रियल स्किल। स्कॉलर एच का भी फोकस कुछ ऐसा ही है। थिंकिंग डेवलप करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग बिल्ड करना और ब्रेन को ट्रेन करना। यहाँ तुम पढ़ते नहीं, तुम अपना दिमाग अपग्रेड अपग्रेड करते। अब अराउंड देखें, फ्लोटिंग स्क्रीन्स, डेटा डैशबोर्ड्स, डिजिटल इंटरफेसेस, ये शो करते हैं फ्यूचर ऑफ एजुकेशन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेक्नोलॉजी ड्रिवन लर्निंग। आज के टाइम पे ट्रेडिशनल मेथड्स स्लो हैं, वन साइज फिट्स फॉर ऑल लर्निंग आउटडेटेड है। तुम्हें चाहिए एआई बेस्ड लर्निंग, पर्सनलाइज इंसाइट्स और स्मार्ट ट्रैकिंग। फ्यूचर उनका है जो टेक्नोलॉजी के साथ लर्न करते हैं। Therefore, Scholarage provides smart analysis, adaptive learning, real-time performance feedback. यहाँ पढ़ा यहाँ पढ़ाई नहीं, सिस्टम तुम्हें स्मार्टर बनाता है। अब स्टूडेंट्स पे अगर फोकस करें, एक स्टूडेंट्स इंटरेक्ट कर रहा है स्क्रीन से, दो स्टूडेंट्स लैपटॉप पे एक्टिवली काम कर रहे हैं। ये शो करता है पैसिव लर्निंग नहीं, एक्टिव लर्निंग। मतलब तुम सिर्फ सुनते नहीं, तुम एंगेज करते हो, तुम अप्लाई करते हो। लर्निंग तब होती है जब तुम इन्वॉल्व होते हो। पार्टिसिपेशन ही रियल अंडरस्टैंडिंग लाता है। स्कॉलर का भी मॉडल कुछ ऐसा ही है, जो कि इंटरैक्टिव सेशंस, प्रैक्टिस बेस्ड लर्निंग, रियल टाइम एंगेजमेंट को प्रमोट करता है। यहाँ स्टूडेंट्स ऑडियंस नहीं, क्रिएटर्स होते हैं। अब बॉटम सेक्शन पे अगर फोकस करें, ये चार फिलर्स स्कॉलर का सिस्टम को डिफाइन करते हैं। इमर्सिव लर्निंग, मतलब डीप अंडरस्टैंडिंग और विजुअल लर्निंग। टेक ड्रिवन एजुकेशन, मतलब एआई, डेटा और स्मार्ट टूल्स। एडवांस कॉन्सेप्ट्स, हाई लेवल क्लैरिटी प्लस डेप्थ। कॉम्पिटिटिव स्किल्स, एग्जाम क्रैकिंग प्लस रियल वर्ल्ड रेडीनेस।
ये चार पिलर्स तुम्हें नॉर्मल स्टूडेंट से स्मार्ट कंप्यूटर बनाते हैं। अगर ये मास्टर हो गया तो तुम अनस्टॉपेबल हो सकते हो। और अब सबसे इंपॉर्टेंट लाइन नीचे लिखा है, स्टडी स्मार्ट, कंप्लीट स्मार्ट, सक्सीड बिग। इसका मतलब समझें तो स्टडी स्मार्ट इज इक्वल्स टू राइट कॉन्सेप्ट्स प्लस राइट मेथड। कंप्लीट स्मार्ट का मतलब है स्ट्रैटेजी, स्पीड, एक्यूरेसी। और सक्सीड बिग का मतलब है मैसिव रिजल्ट्स प्लस बिग अचीवमेंट्स। हार्ड वर्क जरूरी है, पर स्मार्ट वर्क उससे पावरफुल बनाता है। डायरेक्शन प्लस स्ट्रैटेजी इज इक्वल्स टू फास्ट सक्सेस। स्कॉलर एज का भी मिशन कुछ ऐसा ही है, तुम्हें स्मार्ट बनाना, तुम्हें कॉम्पिटिटिव बनाना, तुम्हें सक्सेसफुल बनाना। या तुम पढ़ाई नहीं करते, तुम गेम जीतने की प्रिपरेशंस करते हो। तो अगर तुम रेडी हो अपने दिमाग को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए, स्मार्ट लर्निंग अडॉप्ट करने के लिए और अपनी लाइफ में बड़ा अचीव करने के लिए, एवरेज सोच से एक्स्ट्रॉर्डिनरी रिजल्ट बिल्कुल नहीं आएगा। अपग्रेड योर माइंड, अपग्रेड योर लाइफ। वेलकम टू स्कॉलर एज, जहाँ तुम सिर्फ पढ़ते नहीं, तुम अपनी थिंकिंग को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाते हो। एक आखिरी सिंपल सिंपल सा सवाल, तुम अभी अपनी लाइफ में कहाँ खड़े हो? कंफर्ट जोन में या ग्रोथ जोन की तरफ? ये सच है, हर स्टूडेंट के लाइफ में एक मोमेंट आता है जहां उसे डिसाइड करना पड़ता है, सेफ रहना है या आगे बढ़ना है। कंफर्ट जोन सिक्योर होता है पर वहां ग्रोथ नहीं होती, और ग्रोथ के बिना सक्सेस सिर्फ एक ड्रीम रह जाता है। अब इस इमेज को ध्यान से देखें, बीच में एक पाथ डिवाइड हो रहा है। लेफ्ट साइड में कंफर्ट जोन है, जो कि इजी, सेफ और फेमिलियर, सब कुछ कंफर्टेबल है और कोई प्रोग्रेस नहीं है। राइट साइड इज अ ग्रोथ जोन, जहाँ पे चैलेंज है, लर्निंग है, अचीवमेंट है, डिफिकल्ट है पर यही सक्सेस का रास्ता है। जिंदगी हमेशा दो ऑप्शंस देती है, इजी या मीनिंगफुल। अब कंफर्ट जोन को समझते हैं। यहाँ स्ट्रेस कम होता है, रिस्क कम होता है, एफर्ट भी कम होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है, यहाँ तुम वही रहते हो जो तुम ऑलरेडी हो। कंफर्ट जोन तुम्हें सेफ रखता है पर सक्सेसफुल नहीं बनाता। यहाँ टाइम पास होता है, ग्रोथ नहीं। फॉर एग्जाम्पल, सेम स्टडी पैटर्न, नो न्यू चैलेंजेस, नो सेल्फ इम्प्रूवमेंट। अगर तुम चेंज नहीं करोगे तो रिजल्ट भी चेंज नहीं होगा। अब ग्रोथ जोन पे आते हैं। ये डिफिकल्ट है, अनकंफर्टेबल है, रिस्की लगता है, लेकिन यही वो जगह है जहाँ स्किल्स डेवलप होते हैं, कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, सक्सेस क्रिएट होता है। ग्रोथ हमेशा डिस्कम्फर्ट के बाद ही आता है, जितना स्ट्रगल उतनी स्ट्रेंथ। यहाँ स्टेप्स लिखे हैं, चैलेंज, लर्न, अचीव। यही रियल सक्सेस फॉर्मूला है। जो लोग रिस्क लेते हैं वही लाइफ में आगे बढ़ते हैं। अब राइट साइड पे अगर देखें, एक माउंटेन है, पर ट्रॉफी है, और उस तक जाने के लिए स्टेप्स है। ये रिप्रेजेंट करता है सक्सेस एक स्टेप बाय स्टेप जर्नी है। शॉर्टकट नहीं होते, इजी पाथ नहीं होता। सक्सेस एक दिन में नहीं मिलती, हर दिन के एफर्ट से मिलती है। हर स्टेप तुम्हें स्ट्रांग बनाता है। स्कॉलर एज का रोल भी कुछ ऐसा ही, तुम्हें फर्स्ट स्टेप लेने में हेल्प करना, तुम्हें गाइड करना, तुम्हें कंसिस्टेंट रखना। तुम्हें बस शुरू करना है, बाकी जर्नी हम सिंप्लीफाई कर देंगे। अब बॉटम सेक्शन पे अगर फोकस करें, ये चार पिलर्स तुम्हें ग्रोथ जोन में पुश करते हैं। स्मार्ट लर्निंग, स्ट्रैटेजी थिंकिंग, एडवांस थिंकिंग और सक्सेस माइंडसेट। सिर्फ मेहनत नहीं, सही माइंडसेट ही तुम्हें आगे ले जाता है। स्कॉलर एज इंश्योर्स तुम सिर्फ पढ़ोगे नहीं, तुम इवॉल्व करोगे। यहाँ स्टूडेंट्स चेंज नहीं होते, ट्रांसफॉर्म होते हैं। तो अब चॉइस तुम्हारी है, कंफर्ट जोन में रहना है या ग्रोथ जोन में आना है। इजी लाइफ चाहोगे तो एवरेज बनोगे, चैलेंज एक्सेप्ट करोगे तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनोगे। Therefore, decision is yours. Once again, I'm finally closing my video with a phrase that welcome to Scholar Edge, जहाँ तुम अपनी लिमिट्स तोड़ते हो और अपने ड्रीम्स अचीव करते हो। थैंक यू एवरीवन फॉर लिसनिंग मी आउट। चैनल को सब्सक्राइब करें, जर्नी को ज्वाइन करें और अपनी सक्सेस स्टोरी आज से स्टार्ट करें। थैंक यू।